चलिए मैं आपको डिश आउट करके चेक कराता हूँ। पहले हम इसमें दही ऐड करेंगे। अपनी क्वांटिटी देकर आप बीच में दही ऐड करिए ना, आप ज़्यादा बीच में ऐड कर दें दही। इस तरीके से ऊपर से मैं इसमें चटनी ऐड करूँगा। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, आप चेक करें। ऊपर से मैं इसमें बारीक कटे हुए प्याज ऐड कर दूँगा। ताकि पता तो चले ना कोई चीज़ हमने बनाई है। ऊपर से इसमें हम चाट मसाला ऐड करेंगे, इसकी जो असल जान है। जो कम खाते हैं वो कम ऊपर डाल लें, लेकिन मैं तो सही टेस्टी बनाने वाला हूँ। ये इस तरीके से, और ऊपर सब्ज़ धनिया आप ऐड कर दें।